नमस्कार। क्या आपको गैस, एसिडिटी या जोड़ों के दर्द जैसी समस्याएं परेशान करती हैं? क्या मौसम बदलते ही खांसी जुकाम हो जाता है? और क्या आप हर बार इन छोटी छोटी समस्याओं के लिए दवाइयों का सहारा लेते हैं? आज मैं आपको एक ऐसे समाधान से मिलाने वाला हूं जो आपके किचन में ही मौजूद है। सौंठ यानी सूखी अदरक। आयुर्वेद में इसे शुंठी कहा गया है और यह त्रिदोष नाशक है, यानी वात, पित्त और कफ को संतुलित करता है। यह सिर्फ मसाला नहीं बल्कि एक कंप्लीट हेल्थ सॉल्यूशन है। तो चलिए जानते हैं सौंठ के 9 अद्भुत फायदे जो आपकी सेहत की तस्वीर बदल सकते हैं। शुरू करते हैं इस ज्ञान की यात्रा। सौंठ हमारे पाचन तंत्र के लिए वरदान है। आजकल अपच, गैस, एसिडिटी आम है। सौंठ में मौजूद जिंजरोल डाइजेस्टिव एंजाइम्स को बढ़ाता है, जिससे खाना जल्दी और सही तरीके से पचता है। बस आधा चम्मच सौंठ पाउडर गुनगुने पानी में मिलाकर खाने के बाद पिएं। चाहें तो थोड़ा सेंधा नमक भी मिला सकते हैं। यह मिश्रण आपकी जठराग्नि को प्रबल करेगा और पेट हल्का रखेगा। अगली बार एंटासिड की जगह सौंठ का पानी आजमाएं। मौसम बदलते ही खांसी जुकाम आम है, लेकिन सौंठ इसमें चमत्कारी असर दिखाती है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जो गले की सूजन कम करते हैं और कफ को बाहर निकालते हैं। आधा चम्मच सौंठ पाउडर 1 चम्मच शहद में मिलाकर पेस्ट बनाएं। दिन में 2-3 बार धीरे धीरे चाटें और खाने के बाद आधे घंटे तक पानी न पिएं। यह नुस्खा खांसी से राहत देगा और इम्यूनिटी भी बढ़ाएगा। जोड़ों का दर्द और आर्थराइटिस लाखों लोगों की समस्या है। सौंठ में जिंजरोल सूजन और दर्द पैदा करने वाले केमिकल्स को ब्लॉक करता है। रोजाना आधा चम्मच सौंठ पाउडर गुनगुने पानी के साथ लें। बाहरी इस्तेमाल के लिए सौंठ पाउडर को तिल के तेल में पकाकर तेल बना लें। इस तेल से जोड़ों पर मालिश करें। दर्द और अकड़न में राहत मिलेगी। यह एक आजमाया हुआ और असरदार नुस्खा है। बुखार या वायरल इन्फेक्शन में सौंठ एक नेचुरल डिफेंडर है। इसमें डाइफोरेटिक गुण हैं, जो पसीना लाकर शरीर का तापमान कम करते हैं। सौंठ का काढ़ा बनाएं। पानी, सौंठ, तुलसी, काली मिर्च और गुड़ डालकर उबालें। छानकर गरम गरम पिएं। बुखार, गले और बदन दर्द में राहत मिलेगी। यह आपकी इम्यूनिटी को भी मजबूत करेगा। सौंठ आपके दिल के लिए भी फायदेमंद है। यह खराब कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड्स को कम करती है। सौंठ खून को पतला करती है, जिससे ब्लड सर्कुलेशन बेहतर होता है। रोज सुबह खाली पेट 1/4 चम्मच सौंठ पाउडर गुनगुने पानी के साथ लें। यह आपके हार्ट को प्राकृतिक रूप से स्वस्थ रखेगा। वजन कम करने के लिए सौंठ एक बेहतरीन उपाय है। इसमें थर्मोजेनिक गुण हैं, जो मेटाबॉलिज्म को तेज करते हैं। सुबह खाली पेट गुनगुने पानी में आधा चम्मच सौंठ और 1 चम्मच शहद मिलाकर पिएं। चाहें तो नींबू का रस भी डाल सकते हैं। यह ड्रिंक फैट बर्निंग को एक्टिवेट करेगी और आपको एनर्जेटिक रखेगी। सर्दियों में इम्यूनिटी कमजोर पड़ती है, लेकिन सौंठ इसे मजबूत बनाती है। इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण हैं। अपनी चाय में 1 चुटकी सौंठ पाउडर डालें। सौंठ के लड्डू भी खा सकते हैं, जो सर्दियों में ऊर्जा और इम्यूनिटी बढ़ाते हैं। इस सर्दी एंटीबायोटिक्स की जगह सौंठ पर भरोसा करें। सौंठ महिलाओं के लिए भी वरदान है। पीरियड्स के दर्द में सौंठ का पानी या चाय राहत देती है। डिलीवरी के बाद सौंठ, गोंद और मेवे के लड्डू ताकत और पोषण देते हैं। यह गर्भाशय की सफाई और दूध उत्पादन में भी मदद करती है। महिलाओं के लिए यह एक संपूर्ण हेल्थ टॉनिक है। सिर दर्द या साइनस में सौंठ एक प्राकृतिक उपाय है। इसके एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण सिर की सूजन कम करते हैं। सौंठ पाउडर में पानी मिलाकर पेस्ट बनाएं। माथे और नाक के दोनों तरफ लगाएं, तुरंत राहत मिलेगी। यह सरल और सुरक्षित बाहरी प्रयोग है। देखा आपने, सौंठ पाउडर कितने बड़े काम का है। यह सिर्फ मसाला नहीं, आपकी पर्सनल फार्मेसी है। पेट की गड़बड़ी से लेकर दिल की सेहत तक सौंठ हर मर्ज की दवा है। अगली बार दवा लेने से पहले सौंठ आजमाएं। इसे अपनी दिनचर्या में शामिल करें और सेहत में बदलाव देखें। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल ब्रह्मावेदा को सब्सक्राइब करें। देसी नुस्खों को अपनाएं, स्वस्थ रहे, मस्त रहे। धन्यवाद।